So hey, welcome to another episode of MBBS Abroad, where I am reviewing different universities abroad, right? And in this episode, I am going to talk about Bangladesh University of Professionals. So hi, my name is Ashi and welcome to my channel. I hope you guys are doing good and aap kahin na kahin NEET ke liye prepare kar rahe hain and aapka pehla focus yahi hota hai that I wanted to get into colleges when it comes to NEET, right? In India, through NEET in India. बट पैरेलली बहुत सारे बच्चे ऑलमोस्ट 16 लाख बच्चे देते हैं. गवर्नमेंट कॉलेज में जो सीट्स हैं वो एक तरह से 16 लाख के हिसाब से ना के बराबर हैं. तो देर लाइक सो मेनी स्टूडेंट्स जो कि पैरेलली बैक ऑफ द माइंड ये सोच लेते हैं दैट यू नो मैं एम बी बी एस अब्रॉड एज अ यू नो ऑप्शन कंसिडर कर रहा हूँ. एंड ऑब्वियसली इंडिया में तो बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनकी इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ईजीली मिल जाती है, बट अब्रॉड की यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की इन्फॉर्मेशन बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद दिस एपिसोड वेयर वी विल टॉक अबाउट बांग्लादेश University, state university from MBBS abroad, right? Now coming to the highlights, we'll be discussing so many things, right? From about Bangladesh admission documents, eligibility, affiliation, fee structure, hostel accommodation, cost of living in Dhaka, right? MBBS syllabus and all these things. So let's start with the first thing, that is highlights, right? The location is Mirpur, cantonment, Dhaka, right? Popular name as BUP Bangladesh Institute type. It's a public university which was established in the year 2008, right? It's an English, the language of teaching is English, right? University jo hai wo university ko Grand Commission of Bangladesh se recognized hai, approved hai NMC se, right? And WHO se. Duration of course ki baat kare to 6 saal ka course hai, 5000 se 6000 ke beech mein total enrollments hai. Ranking mein country ranking 22 hai, world ranking 7768 hai. Now talking about the country jahan pe aap padhne ja rahe ho, agar hum Bangladesh ki baat kare to population near about 16 crore 37 lakh के आसपास पॉपुलेशन है. ये एरिया है, कैपिटल सिटी ढाका है. अदर लार्जेस्ट सिटीज़ में चित्तागोंग, खुलना, सिलहट, राजशाही एक्सेट्रा, ये सारी अदर लार्जेस्ट सिटीज़ में है. लैंग्वेज में हिंदी, बंगाली, ओराओन, सादरी एंड बिहारी, ये सारी लैंग्वेजेस भी बोली जाती हैं. एंड क्लाइमेट में कूल कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट एंड मैक्सिमम टेम्परेचर इन जुलाई इज अबाउट 18 डिग्री सेल्सियस. लिटरेसी रेट 75.4. करेंसी बांग्लादेश ताका. रिलीजन इस्लाम ऑफिशियल, हिंदुज़म, बुद्धिज़्म एंड क्रिश्चियनिटी, ये सारे रिलीजन हैं अगर हम बांग्लादेश की बात करें. नाउ अफिलिएशन इज WHO, NMC, University Grand Commission of Bangladesh. Now coming to the eligibility criteria, is similar like other universities abroad. 50 percentile in your 12th standard, जिसमें PCM right होना ज़रूरी है. Then उसके बाद आपका NEET qualify करना is must अगर आपको MBBS abroad के लिए आप colleges देख रहे हो. Admission process आपको apply करना पड़ता है, letter चाहिए होता है, documents submit करने पड़ते हैं. But जब भी हम MBBS abroad देख रहे होते हैं, majority of students apply through counselors or consultant, whatever you can say that. But apply करते time make this thing very sure, because बहुत सारे calls आते हैं. Sometimes it's like काफ़ी सारी fraud भी होते हैं, तो be very sure कि आप एक proper channel के through apply करें. अगर आपको even कोई help लग रही है तो नीचे जो profile analysis form दिया है उसको fill करके भी आप details ले सकते हैं. Now coming to the documents required, that is your copy of passport, guardian's letter, approved visa copy, migration letter from a medical council, high school, 10-12, digital signature and photograph, letter of recommendation from school, copy of blood group certificate, English language proficiency certificate, medical test report on HIV, medical board certificate, non-criminal certificate, letter of recommendation, ये सारी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं. फीस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ईयरली 2,44,000 का है. अब आप इसको 5 साल से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो 2.5 लाख के हिसाब से अगर हम बात करें तो नियर अबाउट 2 का 5 हो गया, 4 का इट्स लाइक नियर अबाउट. आपको जो सिर्फ फीस स्ट्रक्चर है वो इसमें आई थिंक हॉस्टल इंक्लूड है. फीस की अगर हम बात करें तो 1,54,000 है विद हॉस्टल एंड मेडिकल इंश्योरेंस, 2,44,000 का
पड़ेगा, मतलब 2 साल का 5 लाख राइट, देन 10 लाख नियर अबाउट 12.5 लाख के आसपास का इन्वेस्टमेंट है 5 साल का। सिलेबस की अगर मैं बात करूँ तो यू नो ये सारे ही कॉमन सिलेबस है जो हमने बाकी यूनिवर्सिटीज़ में देखे थे, एनाटॉमी, साइकोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, कम्युनिटी मेडिसिन एंड फॉरेंसिक मेडिसिन, फार्माकोलॉजी राइट, माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी, मेडिसिन एंड अलाइड सब्जेक्ट, सर्जरी, अलाइड सब्जेक्ट्स, ऑब्स्ट्रेस्टिक्स एंड गायनोकोलॉजी, ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं डिफरेंट सेमेस्टर्स में। हॉस्टल एंड अकोमोडेशन की बात करें तो 6 बिल्डिंग्स हैं फॉर दी अकोमोडेशन ऑफ स्टूडेंट्स राइट। हॉस्टल फैसिलिटीज जो है वो मेल फीमेल दोनों के लिए प्रोवाइडेड हैं बाय यू नो यूनिवर्सिटी राइट, विद इन द कैंपस ही अवेलेबल हैं हॉस्टल राइट। उसके अंदर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए भी फैसिलिटी है, द हॉस्टल फैसिलिटी इज ओनली अवेलेबल फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स वांट टू टेक एडमिशन इन दिस यूनिवर्सिटी। जो हॉस्टल फैसिलिटी है वो सिर्फ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए है, उसके अंदर सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, फूड, लाइब्रेरी, रूम्स एंड ऑल दीज थिंग्स। तो फैसिलिटीज में मेडिकल, लाइब्रेरी, ऑडिटोरियम, हॉस्टल, कंप्यूटर लैब्स, स्पोर्ट्स, कैफेटेरिया, लेबोरेटरी, हॉस्पिटल, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग इन ढाका, अगर आप एक दिन में किसी रेस्टोरेंट में 2 लोग जाके खाते हैं तो नियर अबाउट 600 से 900 things of daily needs, groceries, bread, you know, to 20 से 50 rupees one way ticket to local transport, 25 to 30 अगर आप monthly pass बनाते हैं तो 1800 monthly rent for a bedroom apartment is between 5 to 10,000 rupees which is near about similar in India, so that's the cost. But still बहुत सारे questions हैं वहाँ, Indian students के लिए कैसा environment है, post MBBS abroad मेरे पास इस university से करने के बाद क्या option है, FMG clearance ratio कितना है। तो अगर आपके ऐसे बहुत सारे सवाल हैं रिलेटेड टू दिस यूनिवर्सिटी, ऑल यू कैन डू इज नीचे जो प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया है उसको फिल करके आप डिटेल्स ले सकते हैं। सो दिस इज मी आशिकांत साइनिंग ऑफ, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, फॉर मोर सच वीडियोस कीप वॉचिंग आवर चैनल एंड डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।